देखो ये सर क्रोम टूट गया, ये लाइट टूट गई और लाइट की बम्पर भी बाहर निकला है। ये देखो ये फट गया, ये बम्पर फटा हुआ है, इसके चक्कर में कह रहे हैं सब। ये देखो सब पूरी लगी पड़ी है सर, अंदर तक अंदर घुस गई है और ये डिग्गी बैंड हो गई ऊपर। ये देखो ये पूरी चेन बहुत डिग्गी वो करना पड़ेगा, ऐसे सीधी नहीं होगी ये डिग्गी। लड़का दे देगा, चले जाओ। देखते हैं कितना सीधी हो जाएगा, उतना सीधी करेंगे। ये डिग्गी उसी से पास से बैंड होगी। ये तो सही है ना लोग? हाँ हाँ लॉक सही है। हाँ तो कोई नहीं।